अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान इस वक्त सैलाब की तबाहकारियों, नागहानी आफत, बारिशों की जद में और बहुत बड़ी तादाद में नुकसान हुआ है, जिसका रिज़ल्ट अभी नहीं आएगा। जब ये पानी उतरेगा, जब ये सैलाब ख़त्म होगा, जब बारिश रुकेगी, तो असल हकीकत पता चलेगा कि पाकिस्तान को कितने अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है। पाकिस्तान के मवेशी, पाकिस्तान के देहात, इंफ्रास्ट्रक्चर्स, खेत, ज़राअत सब तबाह हो चुकी है। पंजाब का पूरा एरिया डूब चुका है, सिंध अब डूबने जा रहा है, KPK। तो ऐसी सूरत हाल में अभी सही तौर पर इसकी तबाही का अंदाज़ा नहीं है। और इसमें सिर्फ नागहानी आफत, सैलाब या दरिया नहीं है, यानी पानी नहीं है। इसमें इस मुल्क में माजी से लेके आज तक जो पॉलिसी प्लानिंग बनाई गई वो बहुत ही थर्ड क्लास थी, और आज भी जो मैनेजमेंट और गवर्नेंस है वो बहुत थर्ड क्लास है। चुनांचे उसकी वजह से ज़्यादा तबाही आ रही है। बहरहाल मेरा ये मौजू नहीं है। मौजू ये है कि इन तबाहियों की बुनियाद पर पाकिस्तान को इमदाद का ऐलान क्यों नहीं हो रहा, क्या वजूहत है। अब तक तो कई इमदाद का ऐलान हो चुका होता, क्यों नहीं हो रहा। ये बहुत बड़ा सवाल है जो आप इसको अखज़ करें। अब तक सिर्फ बरतानिया ने कोई शायद 3 पॉइंट समथिंग, मेरे पास फिगर भी है कि कोई 3 मिलियन बरतानिया ने डॉलर का ऐलान किया है। यूरोपीय यूनियन ने कोई 35 करोड़ रुपए का ऐलान किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने चंद डॉलर का ऐलान किया है। लेकिन बड़ी इमदाद, इस तबाही का जो दुनिया देख रही है, क्यों नहीं हुआ। उसकी वजूहत ये है कि पाकिस्तान की हुकूमत पर बैनुल-अक़वामी महज़्ज़ब दुनिया को जो इमदाद देते हैं, जो इदारे इमदाद देते हैं, जो हुकूमतें इमदाद देती हैं, एतमाद नहीं है। क्यों? इसकी ज़रा सा पीछे चलिए। 2005 का ज़लज़ला, बहुत इमदाद आई, अरबों डॉलर आया, कहाँ गया? क्या मुतासरीन को मिला? नहीं मिला। इंक्वायरी हुई, उसमें उन लोगों को पॉइंट आउट किया गया, उनका एहतसाब हुआ? नहीं हुआ। तो क्या दुनिया ने नहीं देखा कि अरबों डॉलर दिए गए थे पाकिस्तान को 2005 के ज़लज़ले में, लेकिन वो सारे के सारे पैसे तो नहीं, लेकिन उनमें से बेशतर पैसों का कोई हिसाब नहीं है। कहाँ गया? ये सवाल आप करें। मैं तो सिर्फ ये बता रहा हूँ कि क्या दुनिया इसके बावजूद भी हेल्प करेगी, इतनी बदअतमादी के बाद कि हुकूमत को अरबों डॉलर, खरबों डॉलर मिले। 2010 का सैलाब, उसमें भी इमदाद मिली, हाथ रोक कर लोगों ने दिया, लेकिन फिर भी दिया, लेकिन उसमें भी मुतासरीन तक पैसा नहीं गया, नहीं मिला पैसा। चुनांचे ये खबर बाहर निकली, ये खबर भी बाहर गई कि हमने जो हुकूमत पाकिस्तान को 2010 के ज़लज़ले में, सैलाब में पैसा दिया था, वो मुतासरीन तक नहीं गया। जाहिर है इसकी इंक्वायरी होती है, बहुत हाई लेवल पर वो जब पैसा देखते हैं तो वो वॉच करते हैं, और उनके रिकॉर्ड के मुताबिक बेशतर पैसा, अरबों डॉलर जो है वो गायब है, मुतासरीन तक नहीं पहुंचा। अब आइए, एक और आपका डिज़ास्टर हुआ, वो डिज़ास्टर था 2022 का, वो भी सैलाब था। तो 2022 में 11 अरब डॉलर, अभी खुद हुकूमत ने एडमिट किया, 11 अरब डॉलर का वादा किया। किसने वादा किया? डोनर ने, मुख्तलिफ हुकूमतों और इदारों ने, क्या हम देंगे। लेकिन अब तक चंद डॉलर, चंद 11 अरब के में चंद, मेरा ख्याल है अरब, 1-2 अरब डॉलर जो है वो आया है, और आज 3 साल हुए हैं वो इदारे पैसा नहीं दे रहे। क्यों? अब तो 2022 से हम 25 में आ गए, लेकिन वो पैसा नहीं दे रहे हैं। क्यों? इसलिए कि उनको ये एतमाद नहीं है कि हम ये पैसा देंगे पाकिस्तानी हुकूमत को तो ये मुतासरीन तक जाएगा, जैसे 2010 में नहीं गया, जैसे 2005 में नहीं गया। तो फिर कैसे देंगे जब एतमाद पाकिस्तान की हुकूमत पर बैनुल-अक़वामी दुनिया, इदारे और डोनर्स को नहीं रहा जिन्होंने दिया, और आपने उन डॉलर्स को मुतासरीन तक पहुंचाने के बजाय
ایک لمبی قطار ہے اوپر سے نیچے تک جن کے جیبوں میں گئی تو کیا یہ خبر رکے گی؟ پھر کیسے ملے گا؟ اسی لیے 2025 میں اتنا بڑا سیلاب، اتنی بڑی تباہی، لیکن چند جگہ سے چند روپے کی مدد کا اعلان ہوا ہے، باقی کوئی ہیلپ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ سننے میں آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اعتماد نہیں ہے حکومت پاکستان پہ۔ ہو سکتا ہے کہ مدد ہو تو کسی انٹرنل پاکستان کی ادارے کے ذریعے مدد کی جائے، لیکن براہ راست حکومت پاکستان کو دینے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، کیونکہ ان کو پاکستان کی ماضی کے ان تمام امداد کو سامنے رکھتے ہوئے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ امداد بھی ان کے جیبوں میں جائے گی، متاثرین تک نہیں جائے گی۔ پاکستان کی حکومت کا اعتماد پاکستان کے حکمرانوں نے توڑا ہے، اور اسی لیے آج $27 بلین کی سرمایہ کاری کا اعلان کرنے کے باوجود اہم ترین دوست ممالک قطر، UAE، سعودی عرب، ان 3 سال ہو گئے ان MOUs کے سائن ہونے کے باوجود انویسٹمنٹ نہیں ہوئی ہے۔ کہیں ایسا ہوتا ہے؟ 3 سال ہو گئے، کہتے ہیں $27 ارب میں سے صرف $2 یا $1 ارب جو ہے وہ آیا ہے، باقی نہیں آیا ہے، اور اس کی وجہ پاکستان کی حکومت پر عدم اعتماد ہے۔ تو دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔